बाद फिर ये इसको मैं जानने का दिया पत्थर है इधर पुलाव डलवाया जब बराबर है भाई। नहीं पहले खेत तालाब बनवाया था पूरा पट रहा है क्या? पेट्रोल तो नहीं है ना वो जो बरन नहीं करने क्या पत्थर बताते फिर मशीन नहीं मिले भैया समय में यार। हाँ लग जाते ना काम। हाँ? काम में लग जाते हैं एकदम। हाँ। पर ये है कि मुर्रू में माटी दोनों हाँ मिट्टी है फिर ये पत्थर है कर दिए थे ना। भयंकर पत्थर है भैया। ओकलिंग तक हराऊं जना